हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू रितु's सिंपल किचन। आज हम बनाने जा रहे हैं स्प्रिंग रोल। आइए बनाते हैं। सबसे पहले एक बाउल लें, उसमें 1 कटोरी मैदा डाल लें, 1 टेबलस्पून ऑयल डाल लें और पानी से गूंथकर डो बना लें। अब एक पैन में 1 टेबलस्पून ऑयल डाल लें, 1 चम्मच अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डाल लें और भून लें। एक कट्टा प्याज, एक कटी शिमला मिर्च, 1 कटी गाजर, और 1 बाउल पत्ता गोभी डालकर भून लें। आधा चम्मच नमक और आधा चम्मच काली मिर्च डालकर भूनें। अब डो की 2 रोटी बना लें। उसमें ऑयल लगाकर सूखा मैदा छिड़क लें, फिर दूसरी रोटी से उसके ऊपर चिपका लें। एक पैन गरम कर लें, उसमें रोटी डालें और हल्की पका लें। फिर पलटकर दूसरी ओर से भी हल्का पका लें। अब रोटी को उतार लें और दोनों रोटियों को अलग कर लें। थोड़े मैदे पानी का घोल बना लें।
फिर एक रोटी पर मिक्सचर भरकर किनारे पर मैदे का घोल लगाकर बंद करें। इसी तरह सारी रोटियां बना लें। अब एक कढ़ाई में तेल गर्म करें और उसमें एक एक करके स्प्रिंग रोल को तल लें। फिर गुलाबी होने पर निकाल लें। और काट कर गर्मा गर्म सर्व करें। सब्सक्राइब कीजिए रितु सिंपल किचन चैनल को। बेल आइकन को दबाइए नई फूड वीडियोस को देखने के लिए।